राम राम सा पीके जी किचन मारवाड़ी में आपरो बहुत बहुत स्वागत है। तो थाने ठाई आबार अपन शरीर में अंदरूनी ताकत की कितनी जरूरत है, यानी इम्यूनिटी की कितनी जरूरत है। तो इन वास्ते मैं एक चीज़ लेनी हूँ आप वास्ते, जो सर्दी जुकाम कब जमे जगह वास्ते धांसी घनी हाले जगह वास्ते खास नुस्खो है वो। आ चीज़ जरूर बनाईजो और हगा घराड़ा पी लीजो तो हरू कर आप बनावनी। तो काढ़ो बनाने वास्ते गैस चालू कर आपने कढ़ी लेवनी। इनमें आप हाफ तो है नहीं धाणु गाल देखो जो ओ मैं 2 चम्मच लियो हूँ। गैस आंच हाव कम रखनी अपन 1 चम्मच में जीरो लियो हूँ। 5 चम्मच दाना मेथी लिया हूँ मैं जका गाल दूँ। 1 चम्मच में सूंप ली हूँ ये गाल दा। 2 लीली है नी ये देखो इलायची है अपने चाय में ने का जकी जकी गाल दा। 8 काली मिर्च ली हूँ जकी गाल दा। हाथे में नी 4 लूंग लिया हूँ। लूंग अपन 4 ही गालना घना नहीं गालना। दालचीनी में नी छोटा छोटा टुकड़ा है जका लिया हूँ 4-5। देखो छोटा छोटा टुकड़ा मोटा टुकड़ा है नहीं तो एक ही घणो अपन ये सब चीज़ें कम आंच पर है नहीं आप थोड़ी हल्की हल्की खुशबू लाग जाए नहीं जब तक हेकला है। तो देखो इन्हें नहीं आप यूँ उठाई यूँ करा। तो देखो हजू नहीं भूनना है अपन सिर्फ 1-2 मिनट ही भूनना है ताकि अपने हिक जानी चाहिए चीज़ा। हाव कम आँच कर फिर हल्की हल्की खुशबू आ जानी चाहिए। तो 2 मिनट है गए हाव कम आँच पर मैं हेक लिया हूँ। अब आप थोड़ा ठंडो होंगे इन्हें। तो सब चीज़न में है नहीं कढ़ाई में जकी है नहीं मैं देखो इमें काट ली हूँ बाटकी में छिद्दी कर ली हूँ थोड़ी ठंडी हैगी है। अब आप मिक्सी जार ले वहाँ इनमें नहीं आप हगड़े गाल दा। अब आप गाला सूंठ यानी होंठ है नहीं जको जकन में देखो कूट ली हूँ ईमान दस्तों वो 1 चम्मच है वो बहुत जरूरी है गालनो। तो वो अबार थान करनी वे तो अदरक तो वे बाई घीस एने 100 को महीने आप ढक लगाए बढ़िया पीस लेने। तो देखो मैं बढ़िया पीस ली हूँ। अब आप इनको बाट के निकाल दा। गैस चालू कर इनमें भूगुल ली हूँ। इनमें अब पानी गालो तो मैंने देखो 1 गिलास पानी गालूँ। तो ज़्यादा चाहो तो घणो ही कर सको क्योंकि आप रे घर अनुसार है कि कितना मेंबर है। अब पानी इन्नी बढ़िया अपनो है नी एकदम ऊन हो जाना चाहिए पचे आप इनमें इनकी गालना जितनी गाला बढ़िया ऊन होना जरूरी है। पानी अपन बढ़िया उकल गए। अब आप इनमें गुड़ गालना। तो गुड़ है नी मैं छोटे चम्मच 2 चम्मच लिए हूँ देखो छोटे छोटे टुकड़ा कर इन गाल दा। थे घीस ही ले सको घिसड़ी हूँ। अभी इनमें ना पाए नहीं हल्दी गाला। तो देखो हल्दी है नहीं जबकि मैं 5 चम्मच ली हूँ क्योंकि आप इतो ही बनाओ इस वास्ते। हल्दी है नहीं आप हल्दी ले सको हल्लो बनाओ। तो गैस आंच अब कम कर दे वहाँ पर। अब आप इन्हें नहीं बढ़िया हिलावा। देखो दोनों चीज़ें मैं बढ़िया मिलाई ली हूँ पानी में। अब आप इनमें जो पाउडर बनाया मिक्सी में तो देखो बाट की निकाली हूँ मैं। तो ओ आप गाल तो ओ अपन कितो का गाल 1 गिलास में नहीं आप आधो चम्मच ही गाल क्योंकि मैं आप इतनी चीज़ें नहीं की वास्ते वो आधो चम्मच ही गालनो है वो गाल दा। इन बढ़िया पा 3-4 मिनट है नहीं कम आँच पर और बढ़िया नहीं उकाड़ना ताकि पूरा चीज़ें है नहीं अगली जगह पानी में बढ़िया मिक्स हो जावे मिल जानी चाहिए पानी में बढ़िया। ये बात रो खास ध्यान रखो। तो थोड़ी पाची आँच हल्ली कर यानी फुल कर एन और उकाड़ ला पाई ने ताकि अपन गुड़ी बढ़िया गल जाना चाहिए। बीच में 1-2 बार हिलाई ले वहाँ। तो 2-3 मिनट है गए अपन बढ़िया है नहीं सब पाउडर है नहीं हगड़ो गलियो ना पा जो हगड़ो बढ़िया पानी में देखो मिल गो है। अब आप गैस कर दे बंद इन बढ़िया को में गाल पीवा। तो कपड़े में अब आप गाला तो गर्म गर्म है नहीं काढ़ो ही पीवनो जरूरी है। ये बात रो खास ध्यान रखो। तो लो सा काढ़ो अपन बढ़िया बन गाढ़ो तैयार है गो अन्ना बढ़िया बनी है। ये बढ़िया की मतलब कौन क्योंकि स्वाद है नहीं थोड़ो कड़वो जरूर है पर स्वाद कई करनो है। सर्दी जुकाम है नहीं जका वास्ते खास है वो भी बचाव कर सके क्योंकि सर्दी जुकाम लगे रहे कोई कफ जमियो रहे जका वास्ते खास रामबाण है। तो ओ काढ़ो बनाए घरवाला ने हगड़ा पई जो टाबरा ने अब रोग फैलियो इस वास्ते बहुत जरूरी है बनाए पीवनो। तो देखियो ओ काढ़ो अपन इतो बढ़िया बनियो। अगर आप एड़ो पाउडर बनाए रख ले वो नहीं तो कने भी गर्म पानी कर एन आधो चम्मच 1 गिलास में आधो चम्मच ही गाल जो एन बढ़िया घरवाला ने हगड़ान पई जो सुबह शाम आप शाम हो जाते बेले पा सको बेने सुबह चाय टाइम ही पा सको। तो ये बात रो खास ध्यान रखो बनाई जो हगड़ान पई जो ताकि अब रोग फैले नहीं जगह वास्ते ताकत आ सके आप महीने। अगर आपको वीडियो पसंद आवे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो ताकि गाँव महीने हर लुगाया है नहीं छोरिया लुगाया आदमी सब एड़ो बनाए आप रे घरवाला ने बढ़िया है नहीं पा सके और बहन बचा सके। अगर आपने वो वीडियो पसंद आवे तो वीडियो लाइक जरूर करो। मारवाड़ी भाषा में बढ़िया बढ़िया खानों बनाने सीखने वास्ते चैनल ने सब्सक्राइब जरूर करजो और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करजो ताकि गाँव में हर लुगाया एड़ा बढ़िया नया नया हर चीज़ सीख सके यानी खानों बनावनी।
आप मिला एक और वीडियो नई रेसिपी साथ जीते। धन्यवाद।